अगर चलती बुलेट ट्रेन में भूकंप आ जाए तो क्या होगा? जापान में हर साल 1500 भूकंप आते हैं और फिर भी उनकी बुलेट ट्रेनें सबसे सुरक्षित मानी जाती हैं। कैसे? इन ट्रेनों में एक एडवांस भूकंप डिटेक्शन सिस्टम है। जैसे ही भूकंप की पहली वेव आती है, ये सिस्टम तुरंत अलर्ट करता है, पावर कट करता है और ब्रेक लगाकर ट्रेन रोक देता है। 2011 के 9 मैग्नीट्यूड भूकंप में इसी सिस्टम ने 2 सेकंड में अलर्ट भेजा और 33 ट्रेनों को रोककर 10,000 लोगों की जान बचाई।